हाँ जी जी, अज आप पिछे देख सकते हैं जी झोना वढ़ हो रहा तो मशीन है। मैं इसका मॉडल नंबर तुहानू ज़रा जूम करके दिखा दाँगा। तो झोना वढ़ हो रहा तो अज गर्मी बहुत आ जी, देख लो जी। तकरीबन 12 बजे का टाइम आ तो अखीर होई पई गर्मी वाली। तो बाकी मैं यदि तुहानू वीडियो शेयर करदा तो वीडियो नू पूरा देखियो। तो चैनल अगर सबसक्राइब नहीं किया चैनल लाजमी सबसक्राइब कर लियो। ये तो झोना वढ़ के तो पिछे ट्राला खड़ा वो पा रहे हैं। यह है जी कबूटा दी ARN 105 ये मॉडल नंबर। हाँ जी जी, वीडियो तो गई है बन तो गर्मी बहुत है। हले वाहवा दूर आ डेरा, तकरीबन 1 मरबा दूर आ। तो थोड़ी वापस तुर के जाना तो थले झोने का वढ़। तो बाकी वीडियो कमेंट करके लाजमी दस्सियो किदां ही लगी। तो एक मशीन इधर चल रही सी, एक मशीन इतों थोड़ा जिहा दूर आ, वो भी इत्थे चल रही है मशीन। दोवें मशीनां जो झोना वढ़ रही हैं। तो आ झोना जो पहले लाया सीगा, बाकी इधरली साइड से हले झोना वावा हैगा, जिहड़ा हले बाद चों वढ़ना वा, हले बहुत छोटा वा। तो